খাওয়ার আশায় আমাকে ঠাকুর সাজিয়ে ভক্ত হয় না। সাবধান হও, ঠকবে, তোমার ঠাকুরাত্ব না জাগিলে কেহ তোমার কেন্দ্রও নয়, ঠাকুরও নয়, ফাঁকি দিলেই পেতে হবে। সংকোচনী দুঃখ আর প্রসারণী সুখ, যাতে হৃদয়ে দুর্বলতা আসে, ভয় আসে, তাতে আনন্দের ঘাটতি আর তাই দুঃখ। চাওয়াটা না পাওয়াই দুঃখ, কিছু চেয়েও না, সব অবস্থায় রাজি থাকো, তোমার দুঃখ তোমায় কি করবে। শান্তি শান্তি শান্তি। নেক্সট ওড়িয়া সত্যানুসরণ, শ্রী মনোজ দা। জয় গুরু দাদা, শোনাই দে রায় না। বন্দে পুরুষোত্তম যুগ পুরুষোত্তম পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জীব সৌহস্ত লিখিত সত্যানুসরণ ওড়িয়া অনুবাদ পাঠ করুছি। ভারতর অবনতি সেই সময়ের আরম্ভ হয়েছে যে সময়ের ভারতবাসীঙ্ক পাখে অমৃত ভগবান অসীম হয়ে উঠুচ্ছন্তি। ঋষিঙ্কু বাদ দেই ঋষিবাদর উপাসনা আরম্ভ হয়েছে। ভারত যদি ভবিষ্যত কল্যাণকু আহ্বান করা চাহ, তেবে সম্প্রদায়গত বিরোধ ভুলি জগতর পূর্ব পূর্ব গুরুমানক প্রতি সদা সম্পূর্ণ হুও, আউ তোমার মূর্ত ও জীবন্ত গুরু বা ভগবানক প্রতি আসক্ত হুও, এবং সেই মানকু হি স্বীকার কর যে মানে তাঙ্কু ভাল পাঁতি, কারণ পূর্ববর্তীকু অধিকার করি হি পরবর্তীঙ্কর আবির্ভাব। অর্থ মান যশ ইত্যাদি পাইবা আশারে মতে ঠাকুর সজাই ভক্ত হো না, সাবধান হো, থাকি যাব। তোমার ঠাকুর তো জাগ্রত নহেলে কেহি তোমার কেন্দ্র বি নুহন্তি, ঠাকুর ঠাকুর বি নুহন্তি, ফাঁকি দেলে তাহি পাইব। সংকোচ হি দুঃখ এবং প্রসারণ হি সুখ, যহিরে হৃদয়রে দুর্বলতা আসে, ভয় আসে, তহিরে হি আনন্দর অভাব, আউ তাহি দুঃখ। চাহিবাটা ন পাইবা হি দুঃখ, কিছু চাহ না, সবু অবস্থায় রাজি থাও, দুঃখ তোমার কণ করিব। দুঃখ কাহারি প্রকৃতিগত নুহ, তাকে ইচ্ছা কলে হি তড়ি দিয়া যাই পারে। শান্তি হি শান্তি। জয় গুরু জয় গুরু। নেক্সট হিন্দি, শ্রী অরবিন্দ দা। আচ্ছা অরবিন্দ নেই হ্যাঁ, আবি পহলে ইংলিশ পড় লেতে হ্যাঁ। শ্রী অনিমেষ ব্যানার্জি দা। জয় গুরু। সত্যানুসরণ ইংলিশ ট্রান্সলেশন। O you who devotees be with hope for name and riches, don't make me your lord and master. Beware, if mastery within awakens not, master center none you have, and deceiving you shall be deceived. To be blind is unfortunate indeed, but to be without a staff is even worse, for the staff does much of the eye's work. Going to school only doesn't make a student, and taking initiation only doesn't make a disciple. The heart should always be kept open to carry out the orders of the master or teacher. Have firm faith within. Whatever he says must be done, and that without objection or excuse, rather with the greatest pleasure. The student or disciple who gives his all in carrying out the orders of the master with pleasure is never disappointed. The disciple's duty is to materialize the commands of his master and to move on, taking him as the ideal. Whenever you find that on getting any command from his master, the disciple is pleased and his face blooms, you will know that strength has come in his heart. Joy Guru. Hindi ke liye Gupta ji, kya aap pad sakte hain? जगदीश गुप्ता जी नहीं, विजेंद्र आप पढ़ दीजिए हिंदी थोड़ा जोर से पढ़िए। परम प्रेम श्री श्री ठाकुर जी का सत्यनारायण हिंदी अनुवाद। संकोच ही है, संकोच ही दुख है और प्रसारण ही है सुख, जिससे हृदय में दुर्बलता आती है, भय आता है, उसमें ही आनंद की कमी है और वही है दुख। चाह की अप्राप्ति ही है दुख, कुछ भी ना चाहो, सभी अवस्थाओं में राजी रहो, दुख तुम्हारा क्या करेगा। शांति।
अभी हम भजन भजन और कीर्तन की तरफ बढ़ेंगे। मैं श्री दीपेंद्र दूती कौर राउरकेला से हैं, उनको निवेदन करूंगा कि वो अपना गाना प्रस्तुत करें। जय गुरु, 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 गुरु। जय गुरु। आवाज ठीक है? ठीक है, ठीक है। अब तो प्रभु का नाम पाया है, अब तो प्रभु का नाम पाया है, जपते जपते सवर जाएंगे, जपते जपते सवर जाएंगे। तो
जय गुरु। एक मेरा नया कंपोजिशन है और मेरा लिखा हुआ है। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। सावर सूर मन को भाया। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। राधा नाम है शाश्वत पावन, आदि कारण नित्य सनातन। राधा नाम है शाश्वत पावन, आदि कारण नित्य सनातन। प्रीतम रूप को प्रीतम रूप को मन में ध्याया। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। अगुण अधम को गले लगाया, अमृत वाणी से जीना सिखाया। अगुण अधम को गले लगाया, अमृत वाणी से जीना सिखाया। राधा नाम रस में, राधा नाम रस में मुझको रंगाया। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। धन्य हुआ ये जीवन मेरा, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। सावरी सूरत मन को भाया। धन्य हुआ
ये जीवन मेरा इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया, इष्ट गुरु इष्ट नाम पाया। जय गुरु, जय गुरु। एकदम कुछ हो गया, बहुत अच्छा था। हम आपसे फिर थोड़ा सा सुनेंगे थोड़ी देर बाद। क्लियर नहीं आ रहा है, बहुत धीमी धीमी आवाज आ रहा है, थोड़ा सा पास में बोलिए माइक से। होपफुली अभी सुनाई पड़ रहा होगा। जय गुरु, बहुत अच्छा था आपका भजन, बहुत अच्छा लगा, सबके दिल को छुआ। धन्यवाद हमारे लिए, सबके लिए। अभी मैं रिक्वेस्ट करूंगा अंकल जी को, ज्ञानेंद्रनाथ मिश्र अंकल जी को। आपके घर में ही सत्संग है, आज आप यहाँ नहीं हो, बट वर्चुअली हम आपके साथ सुनना चाहते हैं और पूरे पूरे फैमिली की मंगल कामना करते हुए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा सा हमको आलोकित कीजिए। जय गुरु। अंकल जी आप कॉल में हैं? अंकल जी आप म्यूट पे हैं, आप जरा अनम्यूट करके। हेलो, हेलो, अभी सुनाई पड़ता है। धन्यवाद, आप टिके फोन तो। हेलो, हाँ अंकल, सुबह जय उच्च। वंदे लोक तिलकं सत्तत वर्त विभूषणं अमर कृत्य शायरणं प्रबृधं लोक जीवनं प्रणय प्रमत जाग दीपनं वंदे जीवन जीवनं सत्पुरुषं, वंदे जीवन जीवनं सत्पुरुषं, वंदे जीवन जीवनं सत्पुरुषं। परम प्रेम श्री ठाकुर मोर, परम आराध्य जगत जनन श्री बड़मा, परम पूज्य पा श्री बड़दा आचार्य देव, परम पूज्य पा श्री दादा, परम पूज्य पा बाबाईदा एवं ठाकुर परिवार समस्त श्री चरण तले मोर कोटि कोटि प्रणाम। आज सत्संग बरिण्य ऋतिक अधर्जु जाजक कर्मी मैंने एवं अन्यान्य समस्त गुरु भाई मा समस्त मोर आंतरिक रा ओ जय गुरु प्रणाम जणाए। खूब सुंदर भाव रे समस्त को सुंदर भाव रे सरोज भाई एवं कर भाई का पुआ सुंदर भाव रे आलू भजन परिवेशन करथिले। ठाकुर कथा असित गिरी समस्यात कज्वलं सिंधु पत्रम सूर तरुवर शाखं लेखनि पत्रम मुर्भि लेखति यदि गृहीत्वा शारदा सर्वकालं तथापि तव गुणानं मीश परं न जाति। तांकर गुणकीर्तन से ही परम पिता ही निजे करंति। पुरुषोत्तमर कृति आचरण तिनि ना बुझाइले बुझे कुंजन। केवल से तांकर कथा परिप्रकाश करंति, तांकर दिव्य कथा अन्य केही परिप्रकाश करिपारंति नाही। से सबु देवतांक समाहार रे पुरुषोत्तम सृष्टि सहज मनीष नर रूपे करंती धृति वृष्टि। से सहज भाव आसंती, सहज भाव ए संसार लीलाखेला ही करथांती एवं सहज हवा पई प्रत्येक लोक को से तांकर समस्त जीवन व्यापी ताही तांकर साधना था। प्रत्येक मनीष किपर भाव सिंपल सहज मनीष हबो एवं से सहज मनीषर विभिन्न भाव से ताकु उदाहरण मध्य किपर भाव सहज हवा पाई से मध्य से कथा लेखा पढ़ारे दक्ष हेले भी शिक्षा ताको कहे ना अभ्यास व्यवहार सहज ज्ञान नहले शिक्षा हुए ना। लेखा पढ़ारे खाली दक्ष हेले मध्य शिक्षा ही हुए ना। सहज हवा पाई हेले गोटे सुंदर छोटिया छोटिया कथा गुड़िक थाए ताहा मु परिप्रकाश करुची। थरे गोटे पिलाटीए तार तांकर एसे लेखिया पई तांको परिवार से जाइकरी मुखस्त करुची गाई विषय रचना लेखिबो। चतुर्थ द्वितीय चतुर्थ श्रेणी पिलाटी पढ़ुची गाई विषय रचना लिखिया पे से तांकर
माँ पाखे रात्रि मुखस्त कर गाईर गोड़ के मुंड मुंड आखि एवं कान यहीपर भाव से मुखस्त कर लगी थाएं माँ तक से रोसे घरे रोसे करने भितर शुणु थापर से पाटी ढोले ढोले पड़ था मानने घुमे घुमे कि से रचना से गाई विषय रचना बस कर मुखस्त कर माँ शुणिले कहले गाई विषय तो रचना तू लिखू ताक आसिले आसिक घुमे पानी टिके मुहरे मारदे मारदे कहले देख तू गाई को जो क्षीर आने बापा सांगे जाऊ सबुदिन सका जो क्षीर आणुचु से तू गाई को देखनु कौन ना हाँ गाई को देखी ना गाई को जिते देखीचु गाई रतोटी गोड़ पचारे सब गोटे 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 पर गोटे पचार माँ माँ जो पचारे तु तु तो तू सबुदिन देखुचु क्षीर पर जाऊ गाई को देखुचु गाई रतोटी गोड़ केतोटी लाज केतोटी आखि केतोटी कान केतोटी सब वर्णना कर तापर से पिलाटी सब गुड़ कहीगला कहीगला माँ कहते ताहले तू मुखस्त कौन कर बसिकी तू ए रात्रि गाई एसे लिखु गाई विषय बस मुखस्त कौन कर सहज बोध सहज ज्ञान एति तो भितर आसी पार ना किपर भाव से माँ को बुझेपी जा कह तुम्हें मोर जो गाई मुझे पढ़ुची से स्कूल ले जो सार कह जो गाई एवं तुम्हें जो गाई कह से गाई डिफर अलग से गाई एक गाई नुहति कारण सहज ज्ञान ता भितर आसी पार ना सहज बोध तर आसी पार ना माँ तक सहज भाव कह तु बापा जा पचार बापा पचार तु जो गाई पाठ से लिखु से गाई बहि गाई एवं तोर जो सार कह जो गाई से गाई एकाकी ना तापर से जाकर बापा को पचारपा को छोट छुआटी तीन चार वर्ष पिलाटी जा बापा को पचार बापा तुम्हें जो गाई आम जाऊ क्षीर पर आई आम जो सार जो गाई पढ़े से गाई कौन एका गाई ना हाँ से एका गाई से तार सहज ज्ञान से उठिला से जान ला जे प्रकृत रे जो गाई विषय से बस ये मुखस्त कर गाई हूँ से जो गाई जहाँ को सबुदिन जा क्षीर आणुचज ज्ञान सहज सहज बोध तेणु सहज ज्ञान नहले मनुष्य भितर फुटि पार ना भितर ज्ञान आसी पार ना सहज ज्ञान किपर भाव में आसव से कहते माँ टी हम बुझे आउ गोटे सहज ज्ञान कथा प्रकाश करते अनेक समय आपने जानते एक आलोचना कराई जिते बड़े गोटे डंगे जो पंडित जाने से नाविक जाऊँगी हटात से नदी भितर जो डंगा खूब जोर से पचारि चलती पंडित पचार लगी पचारि बुझुं तू बाबू कौन पाठ पढ़ु कौन ये करविक कह आज मुझे पाठ पढ़नी मुदम मूर्ख मुझे ये नाव पार कले जा दि पैसा पाइले चलबी तेणु मोर ये शास्त्र ज्ञान किसी ना कि ये ना जहा जा पंडित पचारे से विषय कहला से कहला मोर मु एकदम अज्ञान मुझे किसी ही कही पारि ना तापर से पंडित जिते जाऊँगी देखागला खूब जोर से बादल चली आसला नदी में प्रबल भाव में पवन वर्षा चली आसला से पचार पंडित महाशय आपरा जान तो ना ना मुहरा जानी ना जिते तुम जिते पंडित जिते बुद्धि सब फेल मार कारण जेहेतु जिते आसब जो पवन एवं जो खूब जोर वर्षा हम से वर्षा ये नदी में जदि बर्तमान आप पहरा नसुस्थे जब डूबी नदी में जो नाव ताहले आपण ये जीवन टा ही बचे पारे ना तेणु से आमर सहज भाव जो ज्ञान से कथा से दिन से नाविक शिखे पंडित को तुम सहज ज्ञान हूँ तुम्हें जो गुटिक तुम आचरण भितर देकर किपर भाव बुझ तुम्हें तुम जीवन को रक्षा करने जो सहज ज्ञान से भितर तुम पाखे ना तुम्हें मत पंडित कथा कहले कौन हो पार तेणु सहज ज्ञान हूँ तुम भितर फुटी उठी प्रत्येक जीवन को प्रोटेक्शन रक्षा करने जहा जा दरकार सहज ज्ञान आउ गोटे सुंदर कथा अच्छी थे महाजन जन से तार एपरी भाव समस्ते बलदटे जमी आप जानतेपर बेंगला करा जाए बेंगला भितर देकरी विभिन्न आमर बलद मान बुलंती बुलला हटात से बलद गुड़िक गोटे मेरी थाए मेरी भितर बलद गुड़िक बुल था चाषी मूल्या से पटे रास्त जो पंडित जा पंडित कहले बाबू तुम्हें ये जो जो बलद मान को छाड़ से बलद गुड़िक बुलूं से बलद गुड़िक तो कुटा अन्य सब खाई जाती आपण ये बलद को कौन जगी किपर भाव से कृषक कहूँ कृषक जहाँ प्रकाश कला जे आपण को ये बलद को मत जगिया पड़ो ना कारण ये बलद हूँ
से तार मेरी चारिपटे सहज भाव बुलवार लगी कारण से जहा जहा से भितरे एते माने ये नाही जो गुटाक मुनिवर कथाटा को से सहज भाव कर अणित कहले तो मुस्किल अवस्था जदि से तुम ये धान गुड़िक खाईदे जदि तुम से जो कुटा गुड़ाक खाईदे तो मुस्किल अवस्था हो तापर से कृषक कहूँ जे नाई नाई ये पंडित महाशय ये बलद हूँ बलद बलद पंडित नुहति बलद ज्ञान ना ये बुद्धि ना से सहज भाव चलनी भितर से चली सहज ज्ञान ना किपर भाव ये सहज बोध तर आसीपर ही ना तेणु सहज ज्ञान सहज बोध आसपे आम मानक सहज हवाप पड़ो एपरी भाव अनेक अनेक छोट छोट कहानी भितर देकरी आम मैंने सहज भाव किपर भाव आसब ठाकुर आम पाखे सहज भाव देखते ही जाइंस बोध सहज ज्ञान हवापे नित्य सहित युक्त प्रयोजन थाए सब मुहूर्त जदि आम सहज हो चलिया आशीर्वाद आम अधिकारी होता ब्लेसिंग सब समय आमको आसब ही आसब तेणु सहज ज्ञान ना आम बुझीपर ना जापर ना चलन भितर पशिपर ना गोटे सुंदर कथा बाबा दा जो गोटाक अल इंडिया रीति कन्फरेन्स कहते कहीदेकर मुझे विशेष सारिदेवी अनेक दिन तलर कथा बाबाई दा प्रकाश कर खुब सुंदर भाव जड़े मेघालय गोटे वृद्धा टीए से वृद्धा से तार धान क्षेत्र गोटे क्षेत्र से तार निजे धान कर चले भितर पशे देखा जाइए अनेक अनेक पोक से एरिया मेघालय प्रत्येक एरिया भितर देकर नष्ट भ्रष्ट कर दी क्षेत गुड़िक सब नष्ट हो जाए से वृद्धा विकल भाव ठाकुर मूर्ति पाखे प्रणाम करवेदन कांदी कांदी कहते ठाकुर आपण ही मत रक्षा करेंगे ता छड़ा मोर आज किसी उपाय ही ना तापर से जिते बड़े वृद्धा से ठाकुर समस्त व्याकुलता प्रकाश कर देखा जा रात्रि शोवा समय हटात आघात से जो कराघात जिते कराघात खोली दे एक सुंदर मूर्ति जोटा प्रतिमान धला फरफर सहर शरीर एवं से प्रकाश करे कौन माँ टी प्रकाश कर तुम्हार क्षेत को गुटाक पचार से जो कथारे से एकदम सुंदर बासना आसंदर भाव से जो प्रकाश कले से माँ धरिकी चल जाऊँच क्षेत कौटी से जमी गोटे निद्रा भाव जमी स्वप्न देखला भाई माँ नहीं चल जाऊँ मेघालय जो क्षेत्र टी से क्षेत्र जो पहुंची एवं देखा जाइए धोब फरफर जो सुंदर चेहरा एवं सुंदर भाव अवय मान से कथा जो पहुंचापर से कहते माँ चल एथरक तुम ये क्षेत चल आउ किसी असुविधा ना तुम क्षेत ही सुंदर हो उठ से चली आसला से देखुं बुलिकी तापर आवं से जिते बड़े देखी से दिन से थरक जहा क्षेत से मेघालय समस्त क्षेत गुड़िक पोक लगे नष्ट हो जाए कि वृद्धार क्षेत अक्षत भाव सुंदर एपरी भाव से दाना बांधी तहार समस्त वर्ष सारा चलिए एत भाव भरपूर हो उठी से तार जमी ये हूँ चलनी भितर देकर आम चलिया भितर देकर सहज भाव समर्पित कर जीवन ताहा ही आम जीवन हो उठ ताहा ही आम जीवन समस्त आमको प्रत्येक मुहूर्त प्रोटेक्शन रक्षा कर ही कर तेणु से ठाकुर जो कथा अच्छी ईश्वर डाक एस एच तार कार्यत संगति जोगाण दिए धन्य हेतु ना से दलित दुर्गति ईश्वर डाक आसी कार्य संगति दबा एवं जहाँ आचार्य निर्देश को परिपालन करवा सहज भाव परिपालन करवा आम कि आमर निज बुद्धि प्रकाश करवा ना सहज भाव दीक्षा दवाप निर्देश देले आम सहज भाव प्रत्येक जाजन करवा प्रत्येक घर को नकआउट करवा दीक्षा दी चलिया आम सहज भाव ठाकुर निर्देश परिपालन करवा जिते ही आशीर्वाद अधिकार से उठा तेणु तांकर कथा तो अशेष तांकर कथा परिप्रकाश कर परिवा मुश्किल अनेक अनेक कथा अच्छी जोटाक आउ गोटे कथा कही देकर मुझे सारिदेवी जो गोटाक बाबायदा निजे ही कथा परिप्रकाश करते अंडिया रीति कन्फरेन्स जड़े वृद्धा टीए से वृद्धा जहा आपण मैंने समस्त एक शुणी जानी अनेक समय से देखा जा वृद्धा टी आसिक जोटाक देवघर र जो दादा जो बसंती से दादा आसन पाखे गोटे खुंटी को धरिकी कांदी कांदी बुलुचंती
से तपोवन बीणापाणी स्कूल शिक्षक मुकुल सिप पचारे माँ आप कदुं कहीं माटी खूब भाव पाटी करी आहुरी जोर कांदिया को लगिले माँ सबू तर कथाटा परिप्रकाश कर मोर स्वामी हूँ अंध हांडी तैयारी करी मोर जीवन मुपार्जन कर चलाए मोर झीओटी बहर हवा समय मु ठाकुर व्याकुल भाव नाम कर प्रार्थना करूँ ठाकुर दया करतु एवं मोर झीओटी किप बहर हम हटात दिन देखा जा मोर स्वामी बस आगे एक सुंदर परिपूर्ण चेहरा एवं घर सारा मोर बासना हो उठिला मु देखिली धोला फरफर होकरी जड़े सुंदर दिव्य मूर्ति जो गुटाक मोर स्वामी मुंड को आउसी देखते खूब सुंदर भाव तोर झीर बहर हो तु व्यस्त हबार प्रयोजन ना एवं देखिली झरका बाटे से स्वामी मुंड को आस्ते आस्ते आउसी देखते मुझे देखिकी गली गोटे आसन आने बस देवाई एवं जो मु आसन आणकि आसी देखी आई जहां को देखी थी से नहांती पर स्टेज जो सब आड़े खोजी स्वामी को पचार तुम मुंडे जहाँ हाथ मारू की बुलाऊ जी तुमको आशीर्वाद कर दे से कड़े गले से कहते कौट पाखे थे देखता स्वामी कहले कौट पाखे थे देखते बहु भाव खोजिली मुझे पाइली ना कि मोर झीर बहर खूब सुंदर भाव ता पर स्टेज मोर स्वामी को लेकर मो आश्रम एवं आश्रम मुठी देखुची ये बस आचार्य देव ये ही से दिन रात्रि जाते यही मत से जो मोर स्वामी मुंड हाथ बुलाई दे भो भो हो कदुं माँ से व्याकु चित्कार से दिन से आश्रम परिपाटी की एक जो गुटाक ठाकुर आशीर्वाद ब्लेसिंग्स टा किपर आसे से माँ परिप्रकाश कर दे जाते आचार्य निर्देश आचार्य कथा आचार्य को जीवन भितर सहज भाव परिपालन कर जीवन भितर चलिए जो आनंद जो जीवन प्रत्येक मुहूर्त उपलब्धि करवा तेणु आसतु ठाकुर प्रार्थना करवा जत्र जोगेश्वर कृष्ण जत्र प्रार्थ धनुर्धर तत्र श्री विजय भूति ध्रुवा नीति मतिर्मम वंदे पुरुषोत्तम जय गुरु अंकल जी आज आपको बहुत मिस कर रहे हैं आप अगर यहाँ होते तो और अच्छा लगता बट आपने कितनी आसानी से हमको कितनी अच्छी अच्छी बातें बोली आपने जो सहज ज्ञान के बारे में बोला जिसके बारे में बहुत पहले भी सुने हैं कि ठाकुर से किसी ने पूछा था कि आप अपना सब कुछ दो शब्दों में बताइए और ठाकुर ने बोला था कॉमन सेंस के बारे में बहुत अच्छा लगा आपका आलोचना सुनकर और हम आशा करते हैं कि आप जल्दी से जल्दी सिंगापुर आ पाए और हमारे साथ एक सत्संग में उपस्थित हो पाए तो बहुत अच्छा लगेगा अभी हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट मैं सुदीपा माँ से प्रार्थना करूंगा कि एक भजन प्रस्तुत करें सुदीपा माँ आप कॉल पे हैं जी थैंक यू जय गुरु ऑल जय गुरु हे ठाकुर तुम शांति दाता परम पिता तुम मुक्ति दाता जीवन रण में दयाल प्रभु तुम मरण त्राता हे ठाकुर तुम शांति दाता
पंचजन्य की अमर धुनि में सारथी नव कुरुक्षेत्र में पंचजन्य की अमर धुनि में सारथी नव कुरुक्षेत्र में विधि पुरुष प्रभु प्राणदाता विधि पुरुष प्रभु प्राणदाता जीवन रने में दयाल प्रभु तुम मरण दाता हे ठाकुर तुम शांति दाता परम पिता तुम मुक्ति दाता। प्रलय युध घन घोर छाया तांडव नर्तन मरण लाया प्रलय युध घन घोर छाया तांडव नर्तन मरण लाया निर्भय करो प्रभु प्राण दाता निर्भय करो प्रभु प्राण दाता जीवन रने में दयाल प्रभु तुम मरण दाता हे ठाकुर तुम शांति दाता परम पिता तुम मुक्ति दाता। परम ब्रह्मारूप आनंद घन इष्ट ज्योतिर्मय प्रभु सच्चिदानंद सृष्ट परम ब्रह्मारूप आनंद घन इष्ट ज्योतिर्मय प्रभु सच्चिदानंद सृष्ट पुरुषोत्तम गुरु स्वस्ति दाता पुरुषोत्तम गुरु स्वस्ति दाता जीवन रने में दयाल प्रभु तुम मरण दाता हे ठाकुर तुम शांति दाता हे ठाकुर तुम शांति दाता परम पिता तुम मुक्ति दाता जीवन रने में दयाल प्रभु तुम मरण दाता हे ठाकुर तुम शांति दाता परम पिता तुम मुक्ति दाता हे ठाकुर तुम शांति दाता परम पिता तुम मुक्ति दाता। जय गुरु। जय गुरु। और धन्यवाद। अभी मैं सरोज महंती दा से फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि एक भजन प्रस्तुत करें। सरोज दा। जय गुरु। एक्चुअली मैं गोलोकनाथ दास से बोला कि मेरे को दिल्ली सत्संग बिहार जाना है क्योंकि वहां पे मंदिर में कोई प्रेयर करने वाला बंदा नहीं है। जब से कोरोना हुआ है मुझे रोज जाना पड़ता है तो क्योंकि मेरे को जाने में भी आधा घंटा लगेगा रास्ते में। सॉरी। पावे छोटा बने जो वो छोटा बने वो हरि पावे जैसे छोटी बूंद नीर की जैसे छोटी बूंद नीर की कब मोती बन जावे छ
छोटा बने जो वो हरि पावे, छोटा बने जो वो हरि पावे। छोटा दीपक जले रात भर सूरज का मनावे, छोटी सुई निकाले कांटा तोप खड़ी रह जावे। छोटा दीपक जले रात भर सूरज का मनावे, छोटी सुई निकाले कांटा तोप खड़ी रह जाए। छोटा दीपक जल रात भर सूरज काम नावे, छोटी सुई निकले काटा तोप खड़ी रह जावे। छोटा सा एक नाम हरि का, छोटा सा एक नाम हरि का अमरपुरी ले जावे। छोटा बने जो वो हरि पावे, छोटा बने जो वो हरि पावे। छोटा सा एक बीज न जाने कब फूले फल जावे, छोटी नाव सदा राही को नदी पार ले जावे। छोटा सा एक बीज न जाने कब फूले फल जावे, छोटी नाव सदराही को नदी पार ले जावे। छोटी नदिया बहते बहते, छोटी नदिया बहते बहते सागर में मिल जावे। छोटा बने जो वो हरि पावे, छोटा बने जो वो हरि पावे। जैसे छोटी बूंद नीर की, जैसे छोटी बूंद नीर की कब मोती बन जावे। छोटा बने जो वो हरि पावे, वो हरि पावे, वो हरि पावे। जय गुरु, जय गुरु। सच में दिल को छू लिया आपने सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मुझे पता है आप रश में हो, मैं हम आपको और नहीं रोकेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद। अभी हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम है हमारे गुरु ब्रदर्स का कीर्तन। हम सब गोलोकदा के घर पे हैं, तो ये हम लोग सब मिलके अभी कीर्तन करेंगे। जय गुरु। ये सब कर।
जय गुरु। अभी हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रोग्राम के लिए मैं देवेंद्र नाथ कौरदा से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक भजन प्रस्तुत कीजिए। देवेंद्र दा जगुरु दादा जय गुरु जय गुरु जय गुरु। दादा भजन करेंगे ना कीर्तन करेंगे? मैसेज कीर्तन के लिए कहे थे तो हाँ कीर्तन कीजिए। अच्छा ठीक परम पूज्यपाद आचार्य देव श्री श्री दादार लेखा एवं पूजनीय बाबाई दार सुर ये कीर्तनटी मेरे साथ मेरे पिताजी हैं जो मृदंग में हैं और मेरे बड़े भाई जो कीर्तन गाएंगे और साथ में ऑक्टोपेड भी बजाएंगे। अगो जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण तहारे चेनो की अगो जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण तहारे चेनो की अगो तिनी छड़ा के आछे कहार ओ गोतिनी छाड़ा आर के आछे कहार से को था बंधु जानो की ओ गो जाहार लगिया जीवन तुमार पूर्ण तहारे चेनो की ओ गो जाहार लगिया जीवन तुमार पूर्ण ताहार चेनो की अगो जहारो लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की अगो जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की अगो तिनी छाड़ा आर के आछे कहार तिनी छड़ार के आछे कहार से को था बंधु जानो की अगो तिनी छड़ार के आछे कहार से को था बंधु जानो की ओ जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की ओ जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की ओ सकल जनार सब कल्याण सब किछु तारि करुणार दान सकल जनार सब कल्याण सब किछु तारि करुणार दान अगो सकल जनार सब कल्याण सब किछु तारि करुणार दान अगो सकल जनार सब कल्याण सब किछु तारि करुणार दान अगो वेद पुराणे तारि नाम गाओ वेद पुराणे तारि नाम गाओ अगो तिनी छाड़ा आछे की अगो वेद पुराणे तारि नाम गाओ तिनी छाड़ा आछे की अगो तिनी छाड़ा आछे की अगो तिनी छाड़ा आछे की अगो तिनी छाड़ा
अगोबेद पुराने हरी बोल अगो तारी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो वेद पुराने तारी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो वेद पुराने हरी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो वेद पुराने तारी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो दिनी छाड़ा आज की अगो दिनी छाड़ा आज की अगो वेद पुराने तारी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो वेद पुराने तारी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो वेद पुराने तारी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो वेद पुराने तारी नाम गिनी छाड़ा आज की अगो दिनी छाड़ा और आज की अगो जहार लगिया जीवन तुमार पूर्ण तारे चेनो की अगो जहार लगिया जीवन तुमार पूर्ण तारे चेनो की अगो ताहारी आरती ताराय ताराय तपन ताहारी आशीष छोराय ताहारी आरती ताराय ताराय तपन ताहारी आशीष छोराय अगो ताहारी आरती ताराय ताराय तपन ताहारी आशीष छोराय ताहारी आरती ताराय ताराय तपन ताहारी आशीष छोराय अगो तारी दान हसी प्रेम दुनियाय से कोथा बंधु जानो की अगो तारी दान हसी प्रेम दुनियाय से कोथा बंधु जानो की से कोथा बंधु जानो की अगो से कोथा बंधु जानो की से कोथा बंधु जानो की কথা বন্ধু জানো কি অগো তারি দান হাসি অগো তারি দান হাসি অগো তারি দান হাসি প্রেম দুনিয়ায় সে কথা বন্ধু জানো কি অগো তারি দান হাসি প্রেম দুনিয়ায় সে কথা বন্ধু জানো কি অগো সে কথা বন্ধু হরি বল অগো সে কথা বন্ধু জানো কি অগো সে কথা বন্ধু জানো কি অগো সে কথা বন্ধু জানো কি ও তারি দান হাসি প্রেম দুনিয়ায় সে কথা বন্ধু জানো কি অগো তারি দান হাসি প্রেম দুনিয়ায় সে কথা বন্ধু জানো কি অগো তারি দান হাসি প্রেম দুনিয়ায় সে কথা বন্ধু বন্ধু জানো কি যাহার লাগিয়া জীবন তোমার পূর্ণ তাহারে চেনো কি অগো যাহার লাগিয়া জীবন তোমার অগো কেটে যায় বেলা করোনা কহেলা ছাড়ো মিথ্যার মায়া মোহ খেলা কেটে যায় বেলা করোনা কহেলা ছাড়ো মিথ্যার মায়া মোহ খেলা অগো দয়ালা মা কেটে যায় বেলা করোনা কহেলা
छाड़ोगी प्यार माया मोहिला तुमरा ताहारी चरणे अवनत होय ताहारी चरणे अवनत होय अगो जानाओ जाना प्रणति तुमरा ताहारी चरणे अवनत होय अगो जानाओ जाना प्रणति अगो जानाओ जाना प्रणति अगो जानाओ जानाओ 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 प्रणति तुमरा ताहारी चरणे ओरे अवनत अगो जानाओ जानाओ प्रणति तुमरा ताहारी चरणे अवनत होय जानाओ जानाओ प्रणति तुमरा ताहारी चरणे अवनत होय जानाओ जानाओ प्रणति अगो जानाओ जानाओ प्रणति जानाओ जानाओ प्रणति अगो जानाओ जानाओ प्रणति जानाओ जानाओ प्रणति तुमरा ताहारी चरणे अवनत होय जानाओ जानाओ प्रणति तुमरा ताहारी चरणे अवनत होय जानाओ जानाओ प्रणति अगो जानाओ जानाओ प्रणति अगो जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की अगो जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की अगो तिनी छाड़ा आर के आछे कहार तिनी छाड़ार के आछे कहार से कोथा बंधु जानो की तिनी छाड़ार के आछे कहार से कोथा बंधु जानो की अगो जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की अगो जहार लागिया जीवन तुमार पूर्ण ताहारे चेनो की जय गुरु जय गुरु जय गुरु। सुपर, मतलब सबके दिल को छू लिया। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ यहाँ होने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद हम लोग सबकी तरफ से। बहुत बहुत धन्यवाद। और जय गुरु। फ्यूचर में हम फिर इसको आपको जरूर रिक्वेस्ट करेंगे सिंगापुर सत्संग में पार्टिसिपेट करने के लिए। जी दादा, जी दादा, जरूर जरूर। सबको हमारा जय गुरु। अभी हम आगे बढ़ते हैं सत्संग में। सॉरी, म्यूट हो गया था। मैं योगेश जोशीदा, जो कि एसपीआर हैं, यूके में रहते हैं, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप हमको ठाकुर के बारे में थोड़ा बताइए, हमको आलोकित कीजिए। जय गुरु। योगेश दा, जय गुरु। आर यू एबल टू हियर मी? हाँ, जय गुरु। सर्वप्रथम आप श्री श्री दयाल ठाकुर के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। परम पूज्यपाद बोर्दा गोरमा, पूज्यपाद आचार्य देव दादा, ठाकुर परिवार और उपस्थित एवरीबडी प्रेजेंट हियर टुडे इन दिस सत्संग, प्लीज एक्सेप्ट माय हार्टी जय गुरु। गोलक भाई हैज गिवन मी दिस अपॉर्चुनिटी, इज वेरी काइंड टू शेयर फ्यू वर्ड्स। मैं तो कीर्तन में खो गया था देवेंद्र दा के। आई वॉज टोटली लॉस्ट। देवेंद्र दा का कीर्तन इतना बढ़िया था, आई कुड फील द एनर्जी, I could feel the devotion. It was mind-blowing. So I'm very fortunate, I will say, to be associated with you. And it's a, because of the technology, it's a boon that despite of the distances or maybe differences, we are still able to connect with each other.
मैं थोड़ा हिंदी और इंग्लिश में बोलूंगा, प्लीज फॉरगिव मी। मेरा मदर टंग तो मराठी है, आई कम फ्रॉम महाराष्ट्र मुंबई, बट इंडिया के बाहर हूँ काफी साल, 22 साल हो गया, एंड समटाइम्स इंग्लिश आई फाइंड इट इजी, तो प्लीज फॉरगिव मी। गोलकदा ने मुझे बोला आप थोड़ा हमारे साथ शेयर कीजिए। व्हाट कैन आई से, मैं तो इतना ज्ञानी नहीं हूँ कि किसी को कुछ बोल सकूं, और शायद सत्संग परिवार में और ऑन दिस कॉल एज वेल उपस्थित ऐसे लोग हैं जिनका एक्सपीरियंस शायद मुझसे कहीं ज़्यादा है, दे आर मोर एक्सपीरियंस देन आई एम। सो मैं वही बात करूंगा जो मैंने अपने जीवन में खुद अनुभव के माध्यम से मैंने सीखा है। तो जिनको आप परिचय नहीं है उनके लिए मैं छोटा सा परिचय दे देता हूँ। माय नेम इज योगेश जोशी। मैं अगर महाराष्ट्र सत्संग, इफ यू हैव हर्ड अबाउट इट, बदलापुर आश्रम, आई वाज वेरी फॉर्चुनेट टू बी बॉर्न इन अ फैमिली वेयर द महाराष्ट्र सत्संग मूवमेंट स्टार्टेड। मेरे पिताजी प्रभाकर जोशीदा जो अभी मुंबई में है, एंड वी वेयर बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन अ सत्संगी फैमिली। तो हमारा ये सौभाग्य रहा कि बचपन से ही वी गॉट ए गुड अपब्रिंगिंग, कल्चर, वैल्यू, संस्कार, सत्संग में साथ जुड़े रहे हम लोग। और जो पिछले 40+45 ईयर्स जुड़े हुए हैं सत्संग में, आज शायद उसी की वजह से, बिकॉज ऑफ दैट वी आर एबल टू स्पीक एनीथिंग अबाउट इट। एक बात मैं कहना चाहता हूँ, जो ऐसा होता है कि हम लोग हमेशा बात करते हैं कि देखिए, मैं तो महाराष्ट्र से बिलोंग करता हूँ, तो समर्थ रामदास करके एक है जो शिवाजी महाराज के भी गुरु थे, आपने शायद उनका नाम सुना होगा। पूज्यपाद आचार्य देव भी उनका बहुत चाहते हैं उनको, ही डेफिनेटली मेंशन समर्थ रामदास स्वामी अलॉट। हम लोग जब बचपन में जाते थे देवघर, कहानी उनसे भी सुनते थे। पूज्यपाद आचार्य देव इज माय ऋतिक, उनके हाथों से मेरा दीक्षा हुआ था व्हेन आई वाज 11 ईयर ओल्ड, और उन्होंने ही एसपीआर का आशीर्वाद दिया था मुझे, तो एक कनेक्शन है। तो समर्थ रामदास स्वामी जो शिवाजी के गुरु थे, और शिवाजी का भी जब हम लोग देखते हैं लाइफ, उनका उनकी मदर जब वो बचपन में थे, फिर वो जिन्होंने उनको पढ़ाया लिखाया, उनको शस्त्र विद्या दिया, people who taught him the warfares, and then Samartha Ramdas, who actually taught him about how to conduct his character, how to rule, how to serve the people. इनकी वजह से ही शिवाजी महाराज, जो हम लोग बोलते हैं ideal kingdom, he was able to establish. शिवाजी महाराज के काल में ही एक ऐसा घटना हुआ था जो आप शायद जानते भी होंगे, इसके लिए एक movie भी आई थी तानाजी करके, जो सरदार तानाजी मालुसरे थे, जिन्होंने सिंहगढ़ का जो फोर्ट है पुना में, उसका एक बैटल हुआ था, एंड ही वन द बैटल, वाज यूजिंग ओनली 200 सोल्जर्स विथ हिम, मराठा सरदार जिनको हम बोलते हैं। वो एक लड़ाई का एक बहुत ही अद्भुत कहानी है जिसे हमको सीख मिलती है, और हाउ इट रिलेट्स टू जो हम लोग श्री श्री ठाकुर की जो बात करते हैं, ये बहुत मुझे इंटरेस्टिंग लगता है, दैट्स व्हाई आई वांट टू शेयर इट। जब ऐसा हुआ था कि ये 200 सरदार जब चढ़ के गए किला हासिल करने के लिए, शिवाजी महाराज बोले आई वॉन्ट टू विन दिस फोर्ट, तो ये लोग बोले यस सर आई विल, तानाजी बोले कुछ भी करूंगा, मैं मर जाऊंगा लेकिन किला जीत के आऊंगा। 200 सरदार को लेके ऊपर चढ़ गए, एकदम इन द डार्क नाइट, एट द वेरी स्टीप फोर्ट दे हैड टू क्लाइम यूजिंग द रोप्स, ऊपर चले गए, बहुत बड़ा लड़ाई हुआ। लड़ाई के टाइम बिफोर दे कुड विन द बैटल, तानाजी लॉस्ट हिज लाइफ। अब उनके साथ उनके मामा भी थे, जो शेलार मामा करके भी इज वेरी वेल नोन। उन्होंने क्या किया, उन्होंने जाके जो रस्सी से ऊपर आए थे सब लोग, वो रस्सी काट दिया। रस्सी काटने के बाद जो उधर सरदार बचे हुए थे, दोज हु वेर फाइटिंग, दे अंडरस्टूड नाउ आई हैव नो चॉइस, इफ आई वॉन्ट टू गो बैक एंड रन I will definitely die, because इतना ऊपर से अगर कूदेंगे, I will definitely die. My best chance to survive is to fight this war. अब देखिए इंसान, और this example is often cited in the warfares as one of the best strategy
by any commanding chief of an army who knows what is the goal. Goal is very clear. We have to win this battle. He is aware of the circumstances. He is very well aware of the resources available to him. और ये decision ले लेता है कि अगर मैं ये rope वैसा ही छोड़ दूं तो हो सकता है because उनका जो leader है he has been sacrificed, ये लोग पीछे भाग जाएंगे. So he goes and वो रस्सी काट देता है. ये उदाहरण इसके लिए है कि जीवन में हम लोग as a common human being ऐसी समस्या से घेर जाते हैं कि हम लोग का एक नेचुरल एटीट्यूड रहता है कि कम से कम क्षति हमें हो, बचना बढ़ना हो, और कम से कम बिना स्ट्रगल किए इस परिस्थिति से हम लोग कैसे निकल सकते हैं. हाउ टू गेट अवे, नॉट हाउ टू फेस. हाउ टू गेट अवे इजी फ्रॉम एनी डिफिकल्टी, ये एक इंसान का सोच होता है. लेकिन जब व्हेन वी आर फेस्ड विद अ चॉइस, इट्स इधर डू और डाई. आपके सामने दो ही है ऑप्शन, इधर यू डाई और यू गो अहेड. तब आदमी वो ऑप्शन चूज करता है जहां पे उसकी उसका अस्तित्व, उसकी ग्रोथ और उसका प्रोग्रेस के लिए कोई चांस है. दिस इज व्हाट वी टेक अवे फ्रॉम दिस स्टोरी. अब देखिए, शिशि ठाकुर हमेशा बोलते हैं कि वृत्ति प्रवृत्ति का जो फास, वी आर ऑल ट्रैप्ड इन आवर कॉम्प्लेक्सेस. जैसे समर्थ रामदास ने भी जो बोला है कि जब बच्चा जब माँ के गर्भ में रहता है, व्हेन वी आर इनसाइड द मदर्स वूम्ब, वो बोलते हैं इतना कठिनाई में रहता है जीव, इज नॉट एबल टू से एनीथिंग, कैन नॉट स्पीक एनीथिंग, कैन नॉट हियर एनीथिंग, कैन नॉट एक्सप्रेस हिमसेल्फ. वो कुछ नहीं कर सकता. वो गर्भा में है, वहीं पे जो पानी है वही पी रहा है, वहीं पे उसका मैला जा रहा है. ऐसी बिकट अवस्था में जीव है, एकदम अंधेरा है उसको, इज नॉट अंडरस्टैंडिंग एनीथिंग. लेकिन उसका जो अस्तित्व, उसके अंदर जो सत्ता है, जो ईश्वर का जो अंश है, वो जागृत है, वो जीवित रहना चाहता है. जिसको हम बोलते सत्ता सच्चिदानंदमय है, एवरी लिविंग बींग वॉन्ट्स टू लिव. कैसे भी कूट काट करके 9 महीने के बाद बड़ा स्ट्रगल करके वो जीव बाहर आता है. अब व्हाट इज द फनी थिंग इज द व्हेन ही इज बॉर्न द चाइल्ड डजंट नो व्हाट्स हिज नेम. द चाइल्ड डजंट अंडरस्टैंड वेयर इज कम फ्रॉम. लेकिन जैसे ही वो जीव दुनिया में आता है, अपने माँ को पकड़ लेता है. क्यों? बिकॉज ही रिमेम्बर्स दैट वेरी अटैचमेंट. He remembers that very feeling of being attached to the mother's womb. वही एक स्मृति उसका जागृत रहता है. तो हमारे पुराणों में बोला है कि जब वो जीव वो 9 महीने वो गर्भ से उसका जो वो एक अवस्था रहता है, याद रहता है उसको, हम ब्रह्मास्मि, हम ब्रह्मास्मि, मैं परम पिता का ही तत्व हूँ. जैसे बाहर आता है, हम लोग बड़े होते हैं, हम लोग को थोड़ा ज्ञान आता है मस्तिष्क में, एंड वी स्टार्ट डूइंग थिंग्स इन द मटेरियल वर्ल्ड, वो बात हम लोग भूल जाते हैं. सडनली वी आर इन द क्लचेस ऑफ माया एंड कॉम्प्लेक्स, वृत्ति प्रवृत्ति. हम लोग भूल जाते हैं, हम ब्रह्मास्मि से हम लोग बोलते हैं कोहम, मैं कौन हूँ, हु एम आई, व्हाट एम आई सपोज टू डू. वी गेट लॉस्ट, हम लोग का डायरेक्शन खो जाता है. इसीलिए जब हम लोग मेडिट, ठाकुर जी ने जो बोला है, तो बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि इवन आई थिंक, हाँ, मेडिटेशन के बारे में तो बहुत लोग बात करते हैं, काफी साइंटिफिक उसका एक्सप्लेनेशन भी हम लोग सुनते हैं काफी आलोचना में. लेकिन सबसे बड़ी बात जो मुझे लगती है मेडिटेशन की, वो ये है कि हमारे अंदर का जो ईश्वरीय सत्ता है, वो जो एक इम्पल्स है, वो जो अंदर के जो ठाकुर है हमारे, जो शिशि ठाकुर सत्यानुसरण में बोले हैं कि अगर तुम्हारे अंदर का ठाकुरत्व नहीं जगा, तो ना तुम्हें कोई केंद्र, ना तुम खुद भी ठगोगे, दूसरे को भी ठगाओगे. तो मेडिटेशन से वो जो हमारी अंदर की जो सत्ता है, वो जो हमारी जो पूर्व पूर्व परंपरा है, जो हमारा अंश रूप है, जो उसको हम कनेक्ट कर पाते हैं. जब उसको हम कनेक्ट कर पाते हैं, तब हम लोग को क्लैरिटी आ जाता है. क्लैरिटी आ जाता है तो डीलिंग विथ द सर्कमस्टेंसेस, यूजिंग आवर अवेलेबल रिसोर्सेज, यूजिंग आवर ओन कैपेबिलिटी, ये एक रास्ता देख जाता है. मेडिटेशन का ये एक बहुत बड़ा मेरे हिसाब से फायदा है. एक छोटी सी घटना मैं बताता हूँ, टाइम कम है.
श्री श्री ठाकुर जिनको हम परम पुरुषोत्तम है, जो ही टेकन अ बर्थ इन अ फॉर्म ऑफ अ ह्यूमन लाइफ, उनका भी लाइफ में एक ऐसा ही घटना हुआ था जो वो खुद बोले हैं। यतिंदा जो उनके एक डिसाइपल थे उनको पूछे, ठाकुर जो बात आप लोगों ने आप कहे हैं वृत्ति प्रवृत्ति नियंत्रण और संयमन कंट्रोल गवर्नेंस, वो टू फॉलो दैट इट इज सो डिफिकल्ट। शिशि ठाकुर सेज यस इट इज डिफिकल्ट। व्हेन आई वाज अ चाइल्ड, शिशि ठाकुर सेज आई यूज्ड टू लाइक रसगुल्ला अलॉट, इतना रसगुल्ला हम लोग खाते थे लेकिन घर का परिस्थिति ठीक नहीं था। देखिए खुद स्वयं पुरुषोत्तम जो इस धरा पे आए हैं, ही हैज टू गो थ्रू दिस एज वेल, और ये शेयर कर रहे बात हम लोग के लिए। बोलते हैं एक बार ऐसा हुआ कि वो रसगुल्ला का दुकान में मेरा बहुत उधारी रह गया, देर वॉज लॉट ऑफ डेट। द ओनर ऑफ द रसगुल्ला शॉप वन स्कोल्डेड मी इन फ्रंट ऑफ एवरीबडी, मेरा गला पकड़ लिया, बोले जब तक तुम मेरा पैसा नहीं दोगे तुम यहाँ खाना नहीं खाओगे। शिशि ठाकुर बोले ऑन दैट डे आई फेल्ट सो ह्यूमिलिएटेड, सो एम्बेरस्ड। शिशि ठाकुर सेड मुझे ऐसा लगा एक रसगुल्ला का चाह जो मेरे अंदर है वो मुझे इतना नीचे गिरा दिया आज के कोई एक दुकानदार मुझे बोल रहा है और मेरा कॉलर पकड़ रहा है। शिशि ठाकुर बोले मैं उस दिन ऐसा ठान लिया मन में मैं रसगुल्ला खाऊंगा नहीं। लेकिन बोले नेक्स्ट दिन व्हेन आई वोक अप मेरा दिल और दिमाग फिर से मेरा रसगुल्ला का एकदम से चाह आ गया, झोंक आ गया, आई फील लाइक हैविंग रसगुल्ला। बोलते मैं जा रहा हूँ सड़क से, मेरा मन तो कह रहा है कि मैंने आई हैव डिसाइडेड नॉट टू ईट रसगुल्ला, मैं तो उधर जाऊंगा नहीं, बट मेरा जो पैर है माई लेग्स माई फीट आर वॉकिंग टूवर्ड्स द शॉप। बोलते मेरा शरीर तो नहीं मान रहा है, मेरा मन ने डिसाइड कर लिया कि मैं रसगुल्ला नहीं खाऊंगा लेकिन मेरा शरीर नहीं मान रहा है। मेरे जेब में 5.5 आना है, वो 5.5 आना में मैं रसगुल्ला खा लूंगा, बट मेरे दिमाग मेरा दिल में देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट। तो शिशि ठाकुर बोले कॉन्फ्लिक्ट इतना बुरा कॉन्फ्लिक्ट हुआ ही स्टार्टेड रनिंग इनटू ए लैंड, जहाँ खेत है वहां पे चले गए, वो घास को पकड़ के खेत में ही बैठ गए, एकदम पूरा पकड़ लिया उसको और खेत में बैठ गए और पूरा एकदम झट से उसको पकड़ लिया, सो जस्ट टू मेक श्योर कि ही डज नॉट वॉन्ट टू गो टू द शॉप, लेकिन उसका शरीर मान नहीं रहा है। तो ऐसी अवस्था में आ गए हैं कि पूरा बदन तप गया, पसीना आ रहा है, इतना कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है उनके मन में। तो ऐसा अवस्था में एक दो घंटा निकाल लिया, फिर भी उनका अंदर का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, एक माइंड बोल रहा है आज की तो बात है लेट जस्ट ईट सम टुडे फ्रॉम टुमारो आई विल नॉट ईट। शिशि ठाकुर बोले एट दैट वेरी मोमेंट व्हाट आई डिड वाज आई रैन टू पद्मा रिवर, मैंने मेरा जेब का पैसा नदी में फेंक दिया। एज सून एज आई थ्रू ऑल द मनी आई हैड इन द रिवर आई देन रियलाइज नाउ आई हैव नो ऑप्शन, इवन दो आई वॉन्ट टू ईट रसगुल्ला आई डोंट हैव मनी टू ईट, एंड द फैक्ट दैट आई डोंट हैव मनी एंड आई वॉज ह्यूमिलिएटेड आई डोंट वॉन्ट टू गो बैक। बोलते हैं यतिंदा को, बोलते हैं शिशि ठाकुर देखियो यतिंदा के ऐसा 3 साल मेरा निकल गया, आफ्टर 3 to 4 years आई डिडंट ईट रसगुल्ला, 4 साल के बाद एक बार फिर मैंने जाके रसगुल्ला खाया, लेकिन वेन आई हैड इट तब मुझे ये पता चला कि अब जब भी कभी मेरा जीवन में ऐसा अवस्था आया है कि कोई प्रवृत्ति या कॉम्प्लेक्स मेरे ऊपर हावी होना चाहता है, the wish, the desire to eat or fulfill my complex was overcoming me, the day I realized that if I divert my mind to something different, I am able to overcome this. Shishi Thakur bole ki aisa hi hai Yatinda, tum pravritti ke piche mat bhago, प्रवृत्ति अगर तुम्हारे पीछे भाग रहा है तो उसको कंट्रोल में कैसा लाना है इसके बारे में तुम ध्यान दे सकते हो। फिर एक बार उनका और एक दूसरे डिवोटी है, वो शिशि ठाकुर को बोले ठाकुर लेकिन ये तो बहुत कठिन बात है कि हम लोग तो छोड़ना तो चाहते हैं वृत्ति प्रवृत्ति का जो आवेग है, वी वॉन्ट टू गेट आउट ऑफ इट, लेकिन ये हो नहीं पाता हम लोग, अगर मैं ये नहीं कर पाऊंगा ठाकुर, भक्त बोलते तो क्या आप अगले जन्म में मुझे नहीं मिलेंगे। शिशि ठाकुर बोलते हैं तुमने जो बंगाल में कोलकाता में जो गंगा बहता है उसका देखा है कभी, तो वो दादा बोलते हाँ देखा है। शिशि ठाकुर बोलते हैं उसमें क्या होता है उसके ऊपर, व्हाट इज देयर,
बोलता है सब कुछ होता है, पत्ता होता है, सब गंदगी होता है, फूल होता है, माला होता है, कचरा कुचरा पड़ा हुआ होता है, लॉट ऑफ फिल्थ। शिशि ठाकुर बोलते हैं करेक्ट, लेकिन जब तक उस गंगा का मुख सागर की तरफ है, एज लॉन्ग एज दैट रिवर वॉन्ट्स टू फ्लो टुवर्ड्स द ओशन, इट विल रीच इट्स डेस्टिनेशन विथ एवरीथिंग दैट इट हैज। सब भला बुरा सब उसका साथ में निकल जाता है, लेकिन वो अंत में गंगा अपने समुद्र में ही जाके मिल जाता है। शिष्य ठाकुर बोले देखो तुम भी ऐसा ही करो, तुम्हारे पास जितना भी है अच्छा बुरा सब सब तुम्हारे साथ रहने दो सब, लेकिन एज लॉन्ग एज तुम इष्टमुखी हो, जब तक तुम मेरे साथ जुड़े हुए हो, जब तक तुम्हारा खिंचाव, जब तक तुम्हारा टान, वो तुम्हारा अंदर का ईश्वरीय सत्ता जिसके साथ तुमने जन्म लिया है, जब तक वो मेरे साथ जुड़ा हुआ है, तुम मेरे डेस्टिनेशन तक पहुंच ही जाओगे। देखिए कितना सुंदर उदाहरण दिया है, हम लोग को और कोई ज्यादा मगजमारी करने की जरूरत नहीं है। वी डोंट नीड टू डू एनीथिंग, वी डोंट नीड टू डू एनी हठ योगा, हम लोग को कोई पूरा दिन भर ध्यान करके भी बैठने की जरूरत नहीं है। एक सीधी सिंपल सी बात शिष्य ठाकुर बोले हम लोगों को, जब तक तुम्हारा इष्ट, जब तक तुम्हारा वृत्ति, जब तक तुम्हारा अंदर का चाह, जब तक तुम्हारा एफर्ट आर डायरेक्टेड टुवर्ड्स मी, डोंट वरी, यू विल रीच द डेस्टिनेशन। एक माँ शिशि ठाकुर को पूछी उनका काल में, माँ ने बोला माँ ठाकुर जब मेरा अंतकाल हो जाएगा, व्हेन आई पास अवे, आई वांट टू रीच दयाल धाम, आई वांट टू मेक श्योर आई एम विथ यू। तो शिशि ठाकुर बोले हाँ माँ ये तो ठीक है, बट हाउ विल आई नो इट्स यू, मैं आपको कैसे पहचानूंगा माँ। तो माँ तो रो पड़ी, माँ बोली ठाकुर मेरा आप व्हाट आर यू सेइंग ठाकुर, माय होल लाइफ मैंने आपका ही साथ बिताया है, यजन याजन इष्टवृत्ति मेडिटेशन मैं सब कुछ करती हूँ, और आप ऐसे बोलते हैं कि आई विल नॉट बी एबल टू रिकॉग्नाइज यू। ठाकुर आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं? तो शिशि ठाकुर बोले माँ डू यू हैव एनी स्टैम्प दैट आई कैन रिकॉग्नाइज दैट व्हेन यू पास अवे हाउ विल आई नो यू दैट यू आर द सेम पर्सन। और शिशि ठाकुर उनका परीक्षा ले रहे हैं। माँ बोलती है हाँ ठाकुर ये कैसे होगा? शिशि ठाकुर बोलते देखो मेडिटेशन नाम इज योर स्टैम्प, जब तक तुम नाम करती रहोगी ये नाम ही तुम्हारा स्टैम्प है, जब तुम गुजर जाओगी ये नाम तुम्हारे साथ रहेगा, वो नाम को मैं पहचान लूंगा और मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। सच अ वंडरफुल एक्सप्लेनेशन, इतना सीधा करके रख दिया है हम लोग के लिए शिशि ठाकुर ने। नाम करते रहो जब जब तुम्हें, व्हेनेवर इट इज पॉसिबल कीप रिपीटिंग द नेम, दैट विल अल्टीमेटली टेक यू टू योर डेस्टिनेशन। जो हम लोग हमारे फिलोसॉफी में हम लोग हमेशा उदाहरण देते हैं, मीराबाई का उदाहरण देते हैं, हनुमान जी का भक्ति का उदाहरण देते हैं, राधा जी का उदाहरण देते हैं, भक्ति भाव जो सबसे श्रेष्ठ माना जाता है, विच इज कंसिडर्ड द हाइएस्ट फॉर्म ऑफ डिवोशन, क्योंकि उसमें ईगो पैशन कॉम्प्लेक्सेस डिजायर ये सबको पीछे छोड़ता है भक्ति भाव। बाकी सब जो भी योग है, जो कर्म योग है, जो ज्ञान योग है, जो हठ योग है, इसमें थोड़ा सा शरीर का अंश बाकी रहता है, लेकिन भक्ति भाव जो डिवोशन है वो एक ऐसा भाव है जिसको करने के लिए कोई चीज की जरूरत नहीं है। हम लोग यहाँ पे बैठे हैं देवेंद्र दा सरोज दा का कीर्तन में डिवोशनली वी आर एंगेज, एकदम ऐसा लग रहा है कि कितना सुंदर डिवोशन है, कितना सुंदर भाव है। इवन इन दैट टू मिनट्स वी कैन रियलाइज द डिवोशन, वी कैन फील शिशि ठाकुर, दैट इज द ब्यूटी ऑफ डिवोशन। और ये डिवोशन ही हमें आगे आगे लेके जाता है मेरे हिसाब से, और कुछ चीज ज्यादा प्रयास करने का जरूरत नहीं पड़ता। लेकिन हम लोग का क्या होता है, वी ट्राई टू रन बिहाइंड आवर डिजायर्स आवर विश आवर स्वार्थ। ये मैंने मेरे जीवन में महसूस किया है, आचार्य देव का एक शब्द उनका एक विश को फुलफिल करने के लिए, व्हेन वी डू ऑल दैट वी कैन, जब हम लोग पूरा एफर्ट्स उसमें देते हैं तो एक अजीब सा आनंद आता है। दैट एफर्ट एंड दैट परस्यूट विल नेवर कंज्यूम यू, इट विल ऑलवेज गिव यू दैट एनर्जी। उसमें कितना काम करें हम लोग, कितना काम करते आगे बढ़ते जाता है, लेकिन हम लोग का एनर्जी बढ़ते रहता है, कभी नीचे नहीं जाता।
अदरवाइज जो हम लोग खुद के कॉम्प्लेक्स डिजायर के पीछे जो भागते हैं उनको फुलफिल करने में हम लोग का एनर्जी कम हो जाता है, वी गेट कंज्यूम्ड। और जब हम लोग कंज्यूम हो रहे हैं तो हम लोग दूसरे को कैसे एनर्जी देंगे, हाउ वी विल इम्पार्ट इम्पल्स टू समबडी इफ वी आर कंज्यूम्ड। यही तो याजन का बात है, याजन इसलिए ही तो है कि वी रिमाइंड आवर सेल्फ, हम लोग इंट्रोस्पेक्ट करते हैं, हम लोग एक अपना ही परीक्षा करते हैं कि ठाकुर मेरा इम्पल्स मेरे अंदर का ठाकुर कहाँ है, have I understood, can I feel ठाकुर from inside? अगर मैं मेरे ठाकुर जी को मेरे अंदर महसूस करता हूँ तभी तो मैं किसी को बात करूंगा तो वो उसको महसूस कर पाएगा, दैट्स व्हाट आई फील। तो यही बात है कि कितना भी जीवन में समस्या हो, कुछ भी परिस्थिति हो, इफ वी आर फोकस्ड टुवर्ड्स ऋषि ठाकुर, इफ वी कैरी द कमांड्स ऑफ आवर आचार्य देव, इफ वी मेक एन ऑनेस्ट एफर्ट इन आवर डे टू डे लाइफ टू फुलफिल हिज विश ईदर वी आर आवर एक्शंस आवर कैरेक्टर, देन आई थिंक टू रीच टू द डेस्टिनेशन टू गेट टू एक्सपीरियंस द मर्सी ऑफ आवर लॉर्ड इज नॉट वेरी डिफिकल्ट, वन हैज टू सरेंडर। हमेशा कोई भी परिस्थिति हो, ऋषि ठाकुर ने कहा, ये पहले दादा ने भी बोला कि कोई भी दुख किसी भी अवस्था के लिए राजी रहो, सत्संग का आश्रय न हो, सतनाम मनन करो, दुख तुम्हारा क्या करेगा। वी ऑलवेज थिंक कि वॉट कैन आई डू, हम लोग ये चाहते हैं, वी ट्राई टू कंट्रोल द सिचुएशन, वी ट्राई टू कंट्रोल द आउटकम, वी ट्राई टू कंट्रोल द डेस्टिनेशन। ये नहीं है, ऋषि ठाकुर बोले अगर तुम भगवद गीता का भी बारे में बात करो, जो कर्म फल का बारे में बात करो, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, ऋषि ठाकुर बोले इफ यू अंडरस्टैंड द कॉज एंड इफेक्ट दैट इज द अद्वैत तत्व, दैट इज वेयर यू अंडरस्टैंड वॉट एवर यू डू उसका कर्म फल तुमको मिलेगा, लेकिन इफ यू डू समथिंग फॉर द सेक ऑफ योर ओन अपब्रिंगिंग, फॉर द सेक ऑफ you are good, for the sake of good of society, it will come back to you. मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, 20 मिनट मेरा हो चुका है। मुझे गोलक भाई ने ये I was given this opportunity. I hope I was able to share my limited knowledge, my limited learning with you all. If I have said anything, कुछ कम ज्यादा हो गया हो, please forgive me. And I pray to the holy feet of our Lord for health and well-being and happiness of everybody who is present in the satsang today. Jai Guru. Jai Guru Yogesh da. सच में आपने बहुत अच्छा बोला, दिल को बहुत छुआ। कितना practical आपने बोला कि वो तानाजी की story से लेके कैसे आप गंगा नदी तक आए, और आपने हमको सबको कितने आसान शब्दों में समझाया कि हमको ठाकुर के प्रति कैसे अपनी भक्ति रखनी चाहिए। हम सत्संग में टाइम का भी थोड़ा कमी है, नहीं तो फिर बहुत अच्छा लगता कि हम उसे और सुनते। बट अभी मैं पिंटू दा से रिक्वेस्ट करूंगा, पिंटू घोष दा जो कि हमारे ऋतिक हैं और सिंगापुर में हैं। पिंटू दा आप थोड़ा सा आलोचना कीजिए और आप सत्संग को क्लोज भी कर दीजिए। जय गुरु। जय गुरु। আজকের এই সৎসঙ্গে উপস্থিত সকলকে আমার আনন্দিত জয় গুরু এবং যথাযোগ্য স্থানে প্রণাম। আজ সাউথ ইস্ট এশিয়া সৎসঙ্গে মালয়েশিয়া সিঙ্গাপুরের মান্থলি সৎসঙ্গ আমাদের ইষ্ট প্রাণ শ্রদ্ধেয় উলোকনাথ মিশ্রদা আয়োজন করেছেন। পরমপিতা রাতুল শ্রীচরণে ওনার পরিবারের সবার সর্বাঙ্গীন ইষ্টোচ্ছল জীবন প্রার্থনা করি। যারা উপস্থিত হয়েছেন, যারা হতে পারেননি, সবারই পরম মঙ্গল প্রার্থনা করি। খুব সুন্দর লাগলো শুরু থেকেই প্রার্থনা, বাণী পাঠ এবং ভজন সঙ্গীত। তারপরে গোলকদার বাবা এত সুন্দরভাবে উনি আলোচনা করলেন এবং এই পরিশেষে আমরা কিছুক্ষণ আগ অব্দি যার সুমধুর কণ্ঠে এত সুন্দরভাবে তিনি ব্যক্ত করলেন, যোগেশদা, আমরা সত্যি সবাই সমৃদ্ধ হলাম।
আমার বিশেষ বলার কিছু থাকে না, আমি সংক্ষেপে বাংলাতেই বলছি, এখানে যারা বুঝবেন বোঝার চেষ্টা করবেন। একদিন সকালে ঠাকুর হাঁটছেন, সঙ্গে বঙ্কিমদা শরৎচন্দ্রদা ওনারা ছিলেন। শ্রী শ্রী বর্দার বাড়ির দিকে যেতেই দেখতে পেলেন আচার্যের পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী দাদা, তিনি খেলা করছেন। তো দেখেই কিছু দূর এগিয়ে দাদার কাছে এসেই দাদাকে ডাকলেন, দাদু ভাই এভাবে রাস্তার ধারে খেলো না, একটা সাইড করে খেলা করো, এতে করে যারা যাতায়াত করছে রাস্তা দিয়ে তাদের অসুবিধা হবে না, না হলে সাইকেল গায়ে উঠে যেতে পারে, আর খালি গায়ে খেলবে না, মাকে গিয়ে বলো গিঞ্জিটা গা দিয়ে। তো দাদুর কথা শুনে, মানে শ্রী শ্রী ঠাকুরের কথা শুনে আচার্যের পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী দাদা গার্নের সম্মতি জানিয়ে দৌড়ে চলে গেলেন। তো এই দাদার দিকে তাকিয়ে শ্রী শ্রী ঠাকুর বলতে শুরু করলেন বঙ্কিমদা শরৎচন্দ্রদার উদ্দেশ্যে, মানে ওনাদের দিকে তাকিয়ে, যে আমি যেন ওদের মাঝে আমি আমাকে খুঁজে পাচ্ছি। তো বললেন, ছাওয়াল খুব তুখুর ছাওয়াল, যেমন তেজি তেমন মিষ্টি, আবার বুদ্ধিও রাখে বেশ। তো শরদ্দা বললেন ঠাকুরকে যে থার্ড জেনারেশন এমনই হয়। তখন ঠাকুর আবার বললেন, দেখিস তো এরকম কোন নজির আছে কিনা থার্ড জেনারেশন। তো শ্রী শ্রী শরদ্দা বললেন যে একদম হুবহু, মানে ঠাকুরেরই যে রূপ পুরোটাই প্রকাশ পায় থার্ড জেনারেশনের মধ্যে, মানে পুরোপুরি নজির বিহীন, মানে নজির মানে অধিকারী মানে করেন আর কি। তো এটা যে আমরা এখন যা দেখছি ঠাকুরকে আমরা শ্রীদেহে দেখিনি, মানে বলার উদ্দেশ্য এই, ঠাকুরকে শ্রীদেহে আমরা দেখিনি, কিন্তু তার জীবন্ত, তার যে ভাবমূর্তি বা তার ভাব, তার চিন্তা, সমস্ত কিছু যার মধ্যে জীবন্ত হয়ে আছে, যিনি আচরণ সিদ্ধ, যার মধ্যে তার ভাবাদর্শ, জীবন দর্শন সবকিছু নিজের জীবনে আচরণ করে সবকিছু জীবন্ত করে রেখেছেন, তিনি হচ্ছেন আচার্য। আর ওই আচার্যের সঙ্গ করা, তার নির্দেশাবলী পালন করা, আমরা তো কেউই ঠাকুরকে দেখিনি, তার সঙ্গ সান্নিধ্য করার মধ্যে দিয়ে ঠাকুরকে উপলব্ধি করতে পারি। আজকে ডেটে ঠাকুর যখন এসেছিলেন 133 বছর, ঠাকুর এখনো আছেন স্টিল 133 বছর জীবন্ত হয়ে। আমরা ঠাকুরের লীলা অন্ত হয়ে গেল, ঠাকুরের মানে তিনি চলে গেলেন তা আমরা মানে আমাদের বুঝে আসেনি, আসবেও না কখনো। আমরা এমন ঠাকুরকে গুরুরূপে পেয়েছি, তার জীবন দর্শন জীবন্ত হয়ে আছে, আজও লীলা মানে আমরা উপভোগ করতে পারছি। তো তার যেই ডাক, সর্বত্র তিনি ডাক দিয়েছেন, আমাদের বিশেষ কিছু মানে পুঁথিগত বই পড়ে বা অনেক তত্ত্ব সম্পর্কীয় আলোচনা ওটারও দরকার আছে, বিশেষভাবে যারা আলোচনা করেন, কিন্তু মূল ব্যাপার হচ্ছে আমি ঠাকুরকে যে গ্রহণ করলাম উদ্দেশ্য কি। একটা কথা খুবই সত্যি এবং আচার্যের পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী দাদা বললেন, দীক্ষা নিয়েছি একটাই কারণ, আমি ঠাকুরের নাম ধ্যান করব বলে। এই যে আমার পূর্ববর্তী বক্তা উনি কত সুন্দরভাবে নাম ধ্যানের কথা যে বললেন, আমরা কিন্তু ওই নাম ধ্যানের দিকেই জোর দিই না। শ্রী শ্রী দাদা কিছুদিন আগেও বললেন, দীক্ষা নিয়েছি একমাত্র নাম ধ্যান করার জন্য, আমি দীক্ষিত আর যে দীক্ষা নেয়নি, এই দুজনের মধ্যে তফাৎ এইটুকুই, আমার মধ্যে ঠাকুরের বীজ মন্ত্র আছে, ঠাকুরের মন্ত্র আছে নাম ধ্যান করার জন্য, আর যে দীক্ষা নেয়নি তার মধ্যে ঠাকুরের বীজ মন্ত্র নেই, তফাৎ এইটুকুই। তো আমি ঈশ্বরের সাধন ভোজন করতে পারবো, ধ্যান করতে পারবো সেই অমৃত নাম, যেই আমি দীক্ষার সময় যে নাম পেয়েছি, ওই নামটা একটা সঠিক সময়ে নিয়মিত করা। এখন ওই 2-4-5 মিনিট পড়লে হবে না, শ্রী শ্রী দাদা বললেন যে অন্তত 45 মিনিট, ঠাকুর যেরকম ভাবে বলেছেন ওটাকে আবার করতে হবে, অভ্যাসে নেই চেষ্টা করবো, ওই চেষ্টাটাই আমাকে সেই দিকে এগিয়ে নিয়ে যাবে। আমরা সবাই এখান থেকে একবার গেছিলাম দেওঘরে, তো কথা কথা একদিন আমাদের এর আগে এখানে ছিলেন বৈদ্যুত, একদিন
পিঙ্কিদাকে বললেন নাম দেন বসতে ভালো মানে মন বসে না মানে কি করব। তখন পিঙ্কিদা কত সুন্দরভাবে একটা কথা বলছিলেন যে যে নাম ধ্যান করলে কি হবে, শব্দ শ্রবণ জ্যোতি দর্শন এগুলো আমি বুঝি না, তিনি বলেছেন করতে আমি করব, অন্তত অভ্যাস যেন করি, আমি যেন বসি, বসার অভ্যাসটা থাকলে আমাকে সেই দিকে নিয়ে যাবে। আমি বসতেই পারছি না, আমার অভ্যাসে নেই, তাহলে আমাকে তিনি কি করে সহায়তা করবেন? আমি যখন নাম ধ্যান করব করার চেষ্টা করব, করতে করতে আমাকে প্রকৃতি আমাকে সহযোগিতা করবেন, আমার আরো আমি ওই নাম ধ্যান করার মধ্যে আরো প্রেরণা পাবো। শ্রী শ্রী দাদা যেটা বললেন যে একমাত্র দীক্ষা নিয়েছি নাম ধ্যান করার জন্য, আর নাম ধ্যান করতে করতে যখন আমি নামী পুরুষের সঙ্গে অ্যাটাচ হয়ে চলবো, তখনই কিন্তু ওই তার অমৃত সুধা আস্বাদন করতে পারবো, তাকে আমি যত ভালোবাসতে পারবো, তাকে আমি যত আপন করে নিয়ে চলতে পারবো, তখন তার যে প্রিন্সিপাল গুলো নীতিগুলো আমি সবার মধ্যে চারি দিতে পারবো, নিজে আরো উজ্জীবিত হয়ে উঠতে পারবো। তার মানে প্রথমেই হচ্ছে নাম ধ্যান করা, তো সঠিকভাবে যেন নিয়মিত করি। আর তার যে নির্দেশ যে আমরা সবাই জানি, একটাই মেসেজ এখন সর্বত্র প্রচলিত, সবার কাছে কাছে সবার মুখে মুখে 3.5 কোটি দীক্ষা। আমরা যে কোনো প্রতিকূল পরিবেশই হোক না কেন, আমরা কিন্তু সেটা মানে নিজের নিয়ন্ত্রণে নিয়ে আসতে পারবো, ওই প্রতিকূলতাকে নিজের নিয়ন্ত্রণে আনাটাই আমার শিষ্য জীবনের সার্থকতা। আজকে আর বেশি কিছু বলছি না, সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন, সবার ইষ্টোচ্ছল জীবন প্রার্থনা করে এখানে রাখছি। জয় গুরু, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, পরম দয়াল পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর জি কি জয়। জগত জননী শ্রী শ্রী বড় মা কি জয়, জগত জননী শ্রী শ্রী বড় মা কি জয়, আরাধ্যা জগত জননী শ্রী শ্রী বড় মা কি জয়, পাদ শ্রী শ্রী বরদা কি জয়, পাদ আচার্য দেব শ্রী শ্রী দাদা কি জয়, পাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি জয়, পাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি জয়, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে আর্যবৃত্তি, বন্দে আর্যবৃত্তি, বন্দে মাতৃপরিগণ, বন্দে মাতৃপরিগণ, বন্দে অহং কৃষ্টিদেবতাং, বন্দে অহং কৃষ্টিদেবতাং, বন্দে পুরুষোত্তম, বন্দে পুরুষোত্তম, যুগ পুরুষোত্তম পরম দয়াল পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। জয় গুরু। সৎসঙ্গ ঘোষণা, আগামী শনিবার এবং রবিবার মালয়েশিয়াতে এবং সিঙ্গাপুরে দু জায়গাতে সৎসঙ্গ আছে। আমাদের এই জুম লিঙ্ক বিভিন্ন গ্রুপে শেয়ার করা হবে, আপনারা সবাই উপস্থিত থেকে এই সৎসঙ্গকে সাফল্যমণ্ডিত করবেন। 14 মার্চ সৎসঙ্গের আয়োজন করেছেন আমাদের ইষ্টপ্রাণ বিজন সরকার দা, ওনার নতুন গৃহপ্রবেশ উনি করে নিয়েছেন, কিন্তু আমরা সবাই এই কোভিড সিচুয়েশনে সবাই অ্যাটেন্ড করতে পারিনি, আমরা এই অনলাইনের মধ্য দিয়ে এইভাবে সৎসঙ্গটা উপভোগ করব এবং মালয়েশিয়াতে হবে, আপনারা সবাই উপস্থিত থাকবেন। জয় গুরু, জয় গুরু, জয় গুরু, জয় গুরু। জয় গুরু স্যার।
জয় গুরু উপস্থিত সকলকে।